कैसे हो आप सब। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसी गेम के बारे में जिसका नाम है फास्ट। हमें यहाँ पे लिखना होगा हम यहाँ पे डायरेक्ट उसका नेम लिख लेंगे, या फिर अगर आपको यहाँ पे मिल जाए तो आप वो ढूंढ सकते हैं। एक मिनट, कार पार्किंग 3D सुपर हाउस का नाम हम यहाँ पे पहले सर्च मार लेंगे। कार पार्किंग 3D SUPER, ये रही। आप जैसे लिखेंगे तो यहाँ आ जाएगी स्पोर्ट्स कार। हमें इस एप्लीकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। इसके फीचर से आप देख सकते हैं यह कितनी अच्छी गेम है। इसके अंदर आपको मिल जाती है कार, अगली बारी मैं आपको बताऊंगा। मैंने आपको पिछली वीडियो में इस एप्लीकेशन के बारे में बताया था जिसका नाम है एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। अगर आपको इसके बारे में देखना है तो मेरे चैनल पर चले जाइए, और अगर कुछ समझ ना आए तो मुझे कमेंट में बताइएगा, जिससे मैं आपको वीडियो बना के उसे दोबारा समझा पाऊँगा। और ये हैं, अब हम ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी इंस्टॉल हो चुकी है। और अब मैं कर लेता हूँ इसको ओपन। और ये मैंने इसको ओपन कर लिया है। नीचे आ गया मेड पावर्ड बाय यूनिटी। ये आपकी कार आ गई। अब यहाँ पे आ रहा है लेवल 1 and 180 कोने में नीचे, और यहाँ पे लेवल 1 to 50, और यहाँ पे आ रहा है फ्री ड्राफ्ट मोड। अगर आपको इतने अच्छे से चलानी नहीं आती तो अब फ्री ड्राफ्ट मोड में भाई टेस्ट टाइप कर लो। ये देखिए इसमें कई कलर्स हैं, जैसे पर्पल, रेड, ऑरेंज, येलो। ऑरेंज वाला अच्छा लग रहा है। पर्पल, ब्लू के रेड के साथ सारे मेरे को तो ये अच्छा लगा है, ऑरेंज। ऑरेंज है। हमें यहाँ पे इसमें डालना होगा फ्रेम मोड, और ये करेगा थोड़ी देर लोडिंग, और ये स्टार्ट हो गई है गेम हमारी। फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमारा डिब्बा नीचे कांच बहुत स्मूथ है, जैसे मैं इसको हल्के से पीछे करवा नहीं लेना। कई मोड हो जाते हैं, इसमें हरा
मिशन मोड चला के दिखाता हूँ जो है सबसे पहले हमारा। Like I've cared and let's start. Driver is sitting in the car and we are one. Yeah, he's sitting. We have to ऐसे ही इस पे हम 180 पे पहुंच सकते हैं। जो हमें करने पड़ेंगे ऐसे। डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपने इसको इंस्टॉल करना है तो आप यहाँ पे जाके, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप वहाँ से जाके इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अब ये देखेंगे हम, ये आ गया ना हमारा 180 वाला। अब 150 वाला करेंगे सिर्फ। वाला इसी काटना है। तो मेरा बस का ही नहीं है। अगर उससे हो जाए तो आप कमेंट करके बताइएगा। और इसकी कुछ सेटिंग्स हैं राइट में या लेफ्ट में। ये इसका उस स्टीयरिंग का हिसाब होता है। अगर आपको इस साइड में स्टीयरिंग चाहिए, अगर आपको इसका स्टीयरिंग राइट साइड में चाहिए तो राइट साइड में आ जाएगा, लेफ्ट में चाहिए तो लेफ्ट में आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, जिससे आप हमारे लेटेस्ट लोग सबसे पहले देख सकेंगे। और हम सब्सक्राइब करने के साथ वो बेल की नोटिफिकेशन बेल भी दबा देना, जिससे आपको मेरे नए नए गेम्स व्लॉग्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगी। और आप इस्तेमाल अगर अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर। बाय बाय।